तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं कि सर्दियों में अगर आपके नाक बंद रहते हैं, सर में दर्द रहता है और नज़ला टाइप का रहता है, रात में नींद ठीक से नहीं आती है, तो काढ़ा कैसे बनाया जाता है कुछ करके वो हम बताते रहेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि गर्म पानी लेंगे, ठीक है, इस गर्म है, और उसके बाद इसमें थोड़ा सा तुलसी आप डाल दीजिएगा, है ना। तुलसी डाल करके और हीटर पे यहाँ पे, इसके बाद इसमें थोड़ा सा तुलसी डालेंगे। देख सकते हैं हमने तुलसी डाल दिया है। काढ़ा कैसे बनता है ये हम आपको डिटेल में यहाँ पे बता रहे हैं, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा सर्दी हो रहा है, फ्लू का काफ़ी इफेक्ट है। तो देखिए, आप ध्यान से देखिएगा इसमें क्या क्या डाला गया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ये है आपको गोल मिर्च है, और ये है आपको यहाँ पे अदरक है, ठीक है। बहुत सुंदर काढ़ा बनता है। और ये आप देख सकते हैं तुलसी है, गर्म पानी है। अब आप चलिए दिखाते हैं आगे क्या क्या इसमें डाला जा रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा जवाइन डाला जाएगा, मुझे जहाँ तक लगता है जवाइन। और यहाँ पे हम खोज रहे हैं आपको अजवाइन, और ये देखिए अजवाइन है। और इसको हम डालेंगे। काढ़ा कैसे बनता है ध्यान से देखिए, कैसे कैसे क्या डालना है। अगर आप डिटेल से नहीं देखिएगा तो वीडियो गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए शुरू से आप देखिएगा। और प्याज नहीं डालना है इसमें। ये देखिए कि ये गर्म पानी में आपको थोड़ा देर के लिए डाल के रख देना है तुलसी, ठीक है। और यहाँ पे आप गोल मिर्च देख सकते हैं, इतना चाहिए। और ये हो गया आपका अजवाइन, है ना, ये हो गया अजवाइन आपका, ध्यान से देखिए। ये हो गया अदरक। अब इसको हम मिलाएंगे, ठीक है, इसको मिला देते हैं। इसमें डाल देना, इसमें हम डाल रहे हैं। और इसके बाद इसको हम रखेंगे गैस पे, और थोड़ा सा गोल मिर्च कूट लेंगे। हाँ, थोड़ा सा आधा गोल मिर्च हम डाल देंगे ऐसे ही, और आधा गोल मिर्च हम कूट करके डालेंगे, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे कूट रहे हैं हम। आधा गोल मिर्च जो है इसको हम कूट करके डालेंगे। और देखिए कूटा जा रहा है गोल मिर्च को, पूरी तरह से आपको क्रश कर लेना है इसको। और बढ़िया से अगर ग्राइंडर है तो उसके में भी थोड़ा सा करके पाउडर बना सकते हैं। बाकी आप चाहें तो अपने घर पे इस तरह से कूट करके भी कर सकते हैं। अब आप यहाँ पे एक काम कीजिएगा, इसको आप इस जो हमने ये जो आप देख सकते हैं कढ़ाई है, टप्पू है, टप्पू में हम इसको डाल देंगे। ये हम आपको बता रहे हैं सर्दियों में अगर काढ़ा हो जाता है, मैं काढ़ा बनाने की हम प्रक्रिया बता रहे हैं कि अगर बहुत नाक बंद रहता है, सर में बहुत काफ़ी भारी भारी जैसा रहता है, और आपको चलने में परेशानी हो रही है, बोलने में नाक बंद हो जा रहा है रात में, तो बहुत सुंदर बनेगा। आप देखिएगा ध्यान से इसको। और भी कुछ चीज़ें इसमें डाली जाएगी, उसको आप गौर से देखिएगा। अगर आप मीठा पीना चाहते हैं तो इसमें हल्का थोड़ा सा गुड़ डाल सकते हैं, वरना इसमें नमक हल्का सा डाल सकते हैं। हमारी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। अब देखिए, इसको हमने गर्म करना शुरू कर दिया है, और धीरे धीरे करके ये गर्म होना शुरू हो चुका है। अब इसको हम अब कितना देर खोलाएंगे इसको हम? इसको कम से कम 5 मिनट तक खोलने देंगे पूरा, ठीक है। अब देखिए ये खोलने लगा है, लगभग हमने यहाँ पे 5 मिनट तक इसको रखा है। इसमें क्या क्या डाला हुआ है? इसमें तुलसी है, थोड़ा गर्म पानी ले लिया है, उसके बाद तुलसी का पत्ता ले लिया है, और थोड़ा सा इसमें अदरक भी डाल दिया है, और जवाइन है, और इसमें ये क्या होता है गोल मिर्च है, और इसके बाद इसको हम खोलने के लिए छोड़ देंगे गैस पर, और थोड़ी देर के बाद ये तैयार होने वाला है। हम आपको तैयार करके दिखाएंगे, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा नमक भी डालेंगे। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा लोगों को पता नहीं होता है, इसमें नमक डालने की वजह से तत्काल आपको सर्दी में राहत मिलता है। ये आप भूलिएगा मत, ठीक है। अगर आपको मीठा काढ़ा चाहिए तो इसमें हल्का गुड़ भी डाल सकते हैं। हाँ, लेकिन अगर हम क्या नमक और गुड़ को एक साथ डाल सकते हैं? नहीं, एक साथ हम नमक और गुड़ को नहीं डाल सकते हैं। अगर नमक डालेंगे तो गुड़ नहीं डालना, और गुड़ डालना है तो नमक नहीं डालना है। तो लगभग अब तैयार हो चुका है, देखते हैं। और तो इसको हम थोड़ा चख के देखते हैं कि नमक इसमें कम है कि ज़्यादा है। यहाँ पे देखिए किस तरह से हमारा पानी का इसका लाजवाब टेस्ट है। इसका पानी का कलर आप देख सकते हैं कि किस तरह से चेंज हो चुका है। अदरक और जवाइन के इस तरह का कमाल है। इन तीनों को चारों को अगर आप मिलाते हैं तो कुछ इस तरह से कलर इसका चेंज हो जाता है, और बहुत ही काफ़ी पीने में भी टेस्टी लगता है। और लेकिन इसमें शरीर के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। मैंने आपको बताया है कि सर्दी में हर एक व्यक्ति को ये पीना चाहिए, सुबह सुबह पीना चाहिए। तो क्या इसमें हम रात में इसको पी सकते हैं? पी सकते हैं, दोनों टाइम पी सकते हैं। तो ये बढ़िया है। तो खाना खाने के बाद पी सकते हैं इसको? हाँ, खाना खाने के बाद सोते समय हाँ, थोड़ा सा, सिर्फ थोड़ा सा। हाँ, ठीक है।
अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको बंद कर देंगे। यहाँ पे आइए दोस्तों, हमारा काढ़ा बन चुका है। और और इसको देखिए, हम छन्नी में छान कर आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से इसका कलर आ रहा है, कैसा टेस्ट लग रहा है। तो देखिए, हमने कटोरी लिया है। आपको दिखा रहे हैं छन्नी में छान कर किस तरह से छाना लगता है। देखिए देखिए, हमने काढ़ा को छान लिया। आप देख सकते हैं कि हम पानी किस तरह से वाइट डाले थे, इसका कलर आप देख सकते हैं कि बिल्कुल। अब इसको आपको सर्दी, नज़ला, जुकाम जैसा अगर आपको लक्षण दिख रहा है तो आप इसको पी सकते हैं और 2 दिन के अंदर में आपको पूरी तरह से खत्म कर देगा। वैसे तो 1 दिन में ही असर करना शुरू कर देगा। तो ये आपका काढ़ा बनकर तैयार है। ये है तुलसी, और ये आप घर में आप आसानी से इसको घर पर को दे सकते हैं जिसको सर्दी जुकाम है। तो चलिए दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।